मुझे नहीं पता था कि बिना किसी बेकिंग के आप इतना इजीली इतना बढ़िया चीज़ केक घर पे बना सकते हो। तो मैंने ट्राई करा ये वायरल लंच बॉक्स चीज़ केक एंड व्हेन आई टेस्टेड इट इट वाज सो गुड। आई एब्सोल्युटली लव्ड इट। इसके लिए हमें सबसे पहले डाइजेस्टिव बिस्किट को क्रश करना है, इसमें मेल्टेड बटर डाल के मिक्स करेंगे और इस तरीके से सेट कर देंगे। ये हमारी फर्स्ट लेयर हो जाएगी। सेकंड लेयर के लिए हमें दूध फाड़ना है, इसमें क्रीम एंड शुगर डाल के इसे ब्लेंड कर लेंगे और दिस इज गोइंग टू बी आवर सेकेंड लेयर। एंड फॉर द थर्ड एंड लास्ट लेयर हमें मेल्टेड चॉकलेट में क्रीम मिलानी है और इसके ऊपर डाल के इसे 3 घंटे के लिए फ्रिज में सेट कर देना है। दैट्स